अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत कैसी है आपकी? माशाल्लाह प्रेग्नेंट बेबी देखो माशाल्लाह। देखो जी दोस्तों, ये अभी बाजरा खा रहा है माशाल्लाह। ये देखो ना माशाल्लाह क्या मजे का साथ खा रहा है। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन का बटन को दबाओ ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आपके ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। अब से ये फुल हैंडटेम हो गया है और ख़ुद ही फीड करता है माशाल्लाह। 3 माह का बच्चा है ये माशाल्लाह। ये देखो जी।